हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना संस्कारी सुमित। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो है बहुत स्पेशल होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में वो चीज़ें दिखेंगी जो आपको मेरी पिछले वीडियो में नहीं दिखी। मैं जो मेरी RXL है उसको 2 महीने कंप्लीट हुए हैं और 2000 किलोमीटर भी कंप्लीट हो चुके हैं। तो मैं इस समय जा रहा हूँ इसकी फर्स्ट सर्विस के लिए। जैसा कि आप लोगों ने मुझसे बताया था कि जितने भी सब्सक्राइबर थे और कमेंट्स में भी आ रही थी जो रिक्वेस्ट थी कि सर जो आपने वीडियो बनाई है उसमें आपने केवल अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है, कोई भी उसमें प्रूफ नहीं है। तो मैं इसमें जो मेरा फर्स्ट सर्विस का एक्सपीरियंस होगा वो लास्ट में विद पेपर, जो विद एस्टिमेट उनका होगा, उसके साथ भी एंड करूंगा। और साथ में जो अब तक मैंने किसी वीडियो में नहीं बताया, ट्राइबर में एक प्रॉब्लम है, जेन्युइनली एक प्रॉब्लम है, मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है वो है सस्पेंशन का। जब भी गाड़ी किसी गड्ढे में पड़ती है तो फ्रंट सस्पेंशन में से आवाज़ आती है, जैसे लोहे से लोहा टकराता है, ठक करके एक आवाज़ आती है। वो एविडेंट मोस्ट ऑफ द यूजर्स ने कंप्लेन करी है, एविडेंट है प्रॉब्लम, और इसको माना भी गया है। जो मेरी पिछली थी RXT, उसमें भी आई थी ये प्रॉब्लम, मैंने वहाँ कंप्लेन की थी। और आई थिंक मेरी, क्योंकि सबसे ज़्यादा चली हुई गाड़ी है तो सबसे पहला मैं ही पर्सन था और मेरी प्रॉब्लम को रिजॉल्व किया गया था। हालांकि बहुत अच्छा कोऑपरेट किया, मुझसे फीडबैक लिए गए, ट्राइज थी, 2-3 ट्राइज थी, लेकिन वो प्रॉब्लम जेन्युइनली फिक्स हो चुकी थी। वैसे ही अब मैंने ये सेकंड कार ली है RXL, इसमें भी यही प्रॉब्लम आ रही है। तो मुझे पता है ज़्यादा बड़ा इशू नहीं है, क्योंकि किस तरह से रिजॉल्व हुआ था पिछली कार में उसी तरह से रिजॉल्व होगा। और साथ के साथ जो टम्बल सीट है जिससे थर्ड रो में एंटर होते हैं, उसकी जो टम्बल सीट है उसका जो बेस है, बेस का लॉक ओपन नहीं हो रहा है एक, तो मे बी वो रिप्लेस हो या उसको ही ठीक करें, तो वो भी देखा जाएगा। तो ये मेन जो 2 प्रॉब्लम है इस समय आ रही हैं। वीडियो लास्ट तक देखना, स्किप मत करना, क्योंकि बहुत ही स्पेशल वीडियो है ये। एक ही वीडियो में सारी चीज़ें आएंगी, जो एस्टिमेट होगा वो भी दिखाई देगा, जो फर्स्ट सर्विस का 2000 किलोमीटर की फर्स्ट सर्विस का जो मोस्ट ऑफ द यूजर्स की रिक्वायरमेंट है, अभी भी अच्छी बिक रही है गाड़ी। तो कई लोग हैं जो 2000 किलोमीटर वाले फेज में आ रहे हैं, उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। और साथ में जिनकी ये नॉइस आती है उनके लिए भी काफ़ी हेल्पफुल है। तो प्लीज़ वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा। तो चलिए अब चलते हैं। मैं जा रहा हूँ हल्द्वानी सर्विस सेंटर में, रेनो का मेरे यहाँ से 55 किलोमीटर है। हालांकि जो मेरे पास है सबसे नियरेस्ट वो 18 किलोमीटर 20 किलोमीटर पड़ता है मेरे यहाँ से, वो भी है। लेकिन जो मुझे यहाँ का स्टाफ है वो अच्छा लगता है, काफ़ी ज़्यादा फैमिलियर भी हैं और नॉलेजेबल भी हैं काफ़ी। तो इसीलिए मैं ये 55-60 किलोमीटर नहीं देखता, जाता हूँ वहाँ अच्छे से, मुझे ट्रीट किया जाता है और गाड़ी को भी अच्छे से देखा जाता है। तो इसीलिए मेरी चॉइस जो रहती है वहीं रहती है। तो चल रहा हूँ मैं हल्द्वानी और सीधा आपको वहीं पर ही मिलूंगा। ओहो, लाख नशे कर लो भाई लोगों, लेकिन जो इस नज़ारे का नशा है ना, वो एक कार लवर ही जानता है। इस चमक का, इस सर्विस के बाद जो एक फीलिंग आती है वो अलग ही है। तो भाई लोगों, आप सोच रहे होंगे कि शोरूम में ले जाने वाला था, आपको सर्विस सेंटर में ले जाने वाला था, लेकिन अचानक से कार में कैसे आ गया। तो हाँ, वही हुआ जिसका डर था, अंदर अलाउड नहीं करा। सर चाहते थे कि हाँ हो जाए शूटिंग, लेकिन फिर यही बोला कि अगर कंपनी तक ये वीडियो पहुंची, कंपनी के किसी ऑथराइज पर्सन ने इसे देखा, तो हो सकता है ऑब्जेक्शन आ जाए और प्रॉब्लम हो जाए। तो मैंने कहा ठीक है भाई, अपन लोग तो जो अपने को कहना है वो तो हम कहेंगे, जो फीडबैक देना है वो तो मैं करूँगा, चाहे शोरूम के सर्विस सेंटर के अंदर हो चाहे कार के अंदर हो। जो बात सच रहनी है वो तो सच रहनी है। तो जैसा मैंने आपको बताया था सुबह कि गाड़ी में जो प्रॉब्लम थी सस्पेंशन नॉइज वाली थी, तो बेसिकली सस्पेंशन नॉइज वैसे ही सही हुई जैसे मेरी प्रीवियस कार में हुई थी। जो फ्रेम के नट बोल्ट्स हैं 6 टोटल, जो हैं 6 हैं, और मेन जो है उसके 4 बोल्ट्स हैं, उनको टाइट किया गया। एक्चुअली टाइट पहले भी एक बार किया गया था, लेकिन आवाज़ फिर से आने लगी थी। तो जितने भी यूज़र हैं जिनमें आवाज़ आ रही है, सबसे पहली चीज़ जो कॉयल स्प्रिंग है, कॉयल स्प्रिंग जो स्टार्टिंग में दी जा रही थी, उनकी कलर कोडिंग जो थी, आप देखेंगे जो व्हील है और फेंडर है उसके बीच में जो स्पेस है जहाँ से कॉयल दिखती है, वहां पर आप देखना, आपको उसमें कलर कोडिंग दिखेगी। अगर उसमें येलो और ब्लू कलर की कोडिंग है, मतलब उसमें स्पॉट लग रहा है, तो समझ लो वो प्रीवियस जनरेशन है, जब स्टार्टिंग हुई थी तब की, मतलब मॉडिफाइड नहीं है वो।
अगर आपका सही चल रहा है तो कोई इशू नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आवाज़ नहीं आ रही है। लेकिन अगर आवाज़ आ रही है तो आपको वो रिप्लेस कराना होगा। मोस्टली जगह पर कस का टाइट करके सही हो जा रहा है, अगर नहीं हो रहा फिर भी तो वो रिप्लेस करा लीजिए। और जो अपडेटेड है, जो भी अब नए कस्टमर ले रहे हैं, उनमें मॉडिफाइड पार्ट आ रहा है और उसकी कोडिंग है ऑरेंज एंड पर्पल कलर। तो आप देख लीजिए, चेक कर लीजिएगा खुद ही, अगर आप में प्रॉब्लम आ रही है। अगर आप में ऑरेंज एंड पर्पल कलर की कोडिंग है तो कोई इशू नहीं है, सीधा उसको टाइट करना है। और टाइट करने के बाद अगर दोबारा आवाज़ आ रही है तो उसका जो सॉल्यूशन है वो ये है कि एक थ्रेड लॉकर सॉल्यूशन है, एडहेसिव टाइप का है। वो थ्रेड लॉकर से उसके जो थ्रेड्स हैं उनको लॉक कर दिया जा रहा है, जिससे वो दोबारा लूज ना हो। तो बेसिकली यही है, क्योंकि उसका जो सॉल्यूशन है वो यही है बस कि उसको टाइट करना है और कुछ नहीं करना है, उससे वो सही हो जाएगी आवाज़। दोबारा लूज ना हो जाए वो और दोबारा आवाज़ ना आने लगे, उसके लिए थ्रेड लॉकर एक यूज़ कर देना है। तो अगर आपकी कार में आवाज़ आ रही है, आपका सर्विस सेंटर नहीं उसको सही कर पा रहा, तो प्लीज़ उनसे कहिए। क्योंकि मैं कैसे कह रहा हूँ, आप कहेंगे मैं तो अभी अभी करवा के लाया हूँ, आवाज़ बार बार आ नहीं रही थी। लेकिन अब मैं कैसे कह रहा हूँ, क्योंकि उसके बाद मैंने जो सर्विस सेंटर पर्सन थे उनके साथ मैंने बहुत रफली गाड़ी चलाई है, काफ़ी करीब 30 से 35 किलोमीटर ट्रायल बेसिस पे, लेकिन सब कुछ सही रहा, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है। तो अब जिन जिन जगहों पे बहुत तेज़ आवाज़ आती है वहाँ जगहों पे मैंने चलाई है गाड़ी और ओवर स्पीड करके, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। प्रॉब्लम इज सॉल्व। तो पहली प्रॉब्लम का तो सॉल्यूशन यही है, टाइट करवा लीजिए उसे और उस पर थ्रेड लॉकर एडहेसिव आप बोल दीजिए कि उस पर लगा दें और वो सही हो जाएगा। अब रही दूसरी प्रॉब्लम। दूसरी प्रॉब्लम थी जो टम्बल सीट का जो बेस में लॉक होते हैं, 2 लॉक होते हैं, वो मेरा इधर वाला मतलब लेफ्ट साइड वाला वो वर्क नहीं कर रहा था। तो पॉसिबिलिटी ये थी कि चेंज होगा, नहीं तो मुझे ये ज़रूरत नहीं थी कि चेंज ही करें, मुझे बस ये चाहिए था कि वो सही हो जाए। तो उन्होंने चेक किया, उसकी थोड़ी सी जो केबल होती है लॉक की वो हल्की सी लूज थी, उसे टाइट किया, वो सही हो गया, वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। उसके बाद क्या था, उसके बाद कुछ नहीं, बाकी आवाज़ थी और वो थी, बेसिकली यही था। और आपको हाँ, सर्विस से रिगार्डिंग जो फर्स्ट सर्विस है, कई लोग कह रहे हैं कि क्या होना है क्या नहीं होना, तो मैं आपको प्रूफ दिखाता हूँ। अगर दिख रहा हो आपको 45 का बिल है, लेकिन मुझे राउंड ऑफ करके जो पार्ट था वो 45 का था। बेसिकली वॉशर था, जो विंडशील्ड वॉशर है उसमें यूज़ हुआ है। तो 45 MRP थी उसकी, 45 का बिल बना था, राउंड ऑफ करके 5 रुपये डिस्काउंट दिया और 40 रुपये का ही बिल बना। तो पहली सर्विस की जो कॉस्टिंग रही वो रही सिर्फ 40 रुपये। वॉशिंग कर दी गई, आपने देखा ही गाड़ी कितनी चमक रही है, बहुत बढ़िया वॉशिंग, मैंने मज़ा आ गया, वॉशिंग बहुत अच्छे से करी है। बाकी प्रॉब्लम, और एक चीज़ मैं इसीलिए आपको स्टार्टिंग में कह रहा था कि वीडियो को शुरू से एंड तक देखना, क्योंकि कब कौन सी चीज़ याद आ जाए, लेकिन याद जब आएगी होगी वो ज़रूरी। एक RXL ओनर के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। जो भी आपको RXT RXZ वाले ये कह के चिढ़ाएं कि भाई तुम्हारे, हालांकि मैं भी RXT ओनर हूँ, जो भी ऊपर के मॉडल वाले आपसे ये कहें कि भाई तुम्हारे में तो ये नहीं है, तो उनसे बोल देना भाई RXL वालों कि अपने पास जो स्पेयर टायर है, जो स्टेपनी व्हील है, वो सेम साइज़ का है। और उसमें कौन सा है, RXT में RXZ में, उसमें है, देखेंगे आप, रेड कलर की स्टेपनी है और वो लो स्पीड टायर है, टेम्परेरी है, अंडर प्रोफाइल टायर है, वो इतना पतला सा टायर है। बेसिकली वो दिया इसीलिए है कि आप वहाँ से धीरे धीरे जो पंचर शॉप है वहाँ तक ले जाएं उसे, बस, और वहाँ पर फिर से जाके अपना पंचर सेट करवा के और उसे दोबारा रख लें। तो कॉस्ट कटिंग के लिए किया गया है वो। लेकिन इसमें RXL में सेम जैसा आपका जो भी रिम्स हैं, सेम रिम साइज और सेम टायर, वही जो C8 का इसमें दिया हुआ है फ्यूल स्मार्ट, वही जो 5वां टायर है वो भी दिया गया है। तो सभी RXL वालों बोल देना RXT RXZ वालों से कि भाई हमारे पास सेम साइज का टायर है, तुम्हारे पास नहीं है। तो ये था, पहली सर्विस इसकी RXL की हो गई है। गाड़ी 2300 किलोमीटर चल गई थी, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई और होती भी नहीं है। 10 से 12 दिन का टाइम आपके पास होता है। देखो आप लंबी ट्रिप मार के आ रहे हो कहीं से या कुछ भी है, तो 200-300 किलोमीटर में कुछ नहीं हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। सस्पेंशन की नॉइज़ ठीक हो गई है, अब कोई इशू नहीं है। वॉशिंग बहुत अच्छी हो गई है। सीट का इशू था, टंबल नहीं हो रही थी, लॉक ख़राब हो रहा था,
वो सही हो गया। बस ये था। अब ये था कि यार अंदर की अगर शूटिंग हो जाती तो ठीक रहता, लेकिन फिर भी कुछ फ़ोटो खींचे ही हैं, वो आपको दिखेंगे, वो मैं डाल दूंगा। पहले डालूं या बाद में डालूं वो देख लूँगा, लेकिन कुछ 2-4 फ़ोटो हैं। अलाइनमेंट, हाँ देखो याद आ रही है चीज़ें। अलाइनमेंट मुझे लग रहा था कि डाउट कहें या क्या कहें, मुझे लग रहा था थोड़ा सा, हालांकि 2200 किलोमीटर ही चली है, लेकिन अलाइनमेंट कभी भी आउट हो सकता है किसी भी गड्ढे वड्ढे में झटके में जाके। तो अलाइनमेंट फ्री ऑफ कॉस्ट हुआ है मेरा, ये बता दूं। अलाइनमेंट किया, चेक किया, अब गाड़ी ओके है बिल्कुल। अलाइनमेंट भी कॉम्प्लीमेंट्री हुआ है, हालांकि उसके भी 600 650 रुपये लिए जाते हैं, लेकिन वो कॉम्प्लीमेंट्री कर दिया गया मेरा। बहुत अच्छे हैं यार, अगर अच्छे से रहोगे। देखो आप कहीं भी आप अगर ये जाओगे कि हाँ कार मेरी है, और एक अपना मालिकाना हक दिखाते हुए आप उनसे बात करोगे, ट्रीट करोगे, तो यार कोई भी, वो भी जॉब कर रहे हैं वहाँ पर अपनी, है ना, वो भी रेस्पेक्ट चाहते हैं। आप अच्छे से बात करोगे, वो भी अच्छे से, किस लिए बैठे हैं, वो इसी काम के लिए बैठे हुए हैं वहाँ पर। लेकिन आप जाओगे इस एटीट्यूड के साथ, तो देखो एटीट्यूड को फिर एटीट्यूड का ही रिप्लाई मिलता है ना। तो अच्छे से उन्होंने किया सब कुछ, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। आखिर कार तो कंपनी के एम्प्लॉय हैं, कार खाली हमने पैसे देकर खरीदी है ना। अब जो उसके बाद मेंटेनेंस करनी किसने करनी है, कंपनी नहीं करनी है ना। अब कंपनी के एम्प्लॉय इसीलिए तो बिठा रखे हैं कि वो सही से काम करें, और वो कर रहे हैं, मेरे साथ तो सही हुआ। तो बस यही था आज के इस वीडियो में। अगर आपको अच्छा लगा हो, प्रीवियस वीडियो था उसमें खाली बात करी थी, बात इसमें भी करी है, लेकिन फिर भी आपको बिल दिखाया मैंने कितना खर्चा आया है। प्रॉब्लम जो थी वो सॉल्व हो गई है। तो जिसकी भी प्रॉब्लम आ रही हो उसमें सस्पेंशन में, उसको आप बोल देना कि भैया ऐसे ऐसे करके ठीक कर दो, वो कर देंगे। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और संस्कारी सुमित का नाम कीजिए। थैंक यू।